सीवीटी ट्रांसमिशन का जो ऑयल पैन था वो हमने ओपन कर लिया है और इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं। ऑयल की कंडीशन तो आपको नज़र आ रही होगी, इसके साथ-साथ इसका जो फ़िल्टर है उसकी भी कंडीशन आप चेक कर सकते हैं। ना तो इस गाड़ी का आज तक सीवीटी ऑयल चेंज हुआ है, कस्टमर बता रहे हैं, और ना ही इसके सीवीटी के जो फ़िल्टर हैं वो चेंज हुए हैं। अब जब सीवीटी फ़िल्टर आप टाइम पे नहीं चेंज करते हैं तब आपकी गाड़ी का जो ट्रांसमिशन है वो डैमेज होता है। ये ऑयल पैन के अंदर की कंडीशन भी आप देख सकते हैं, इसके अंदर कितने ज़्यादा लोहे के पार्टिकल्स हैं। अब ये कहाँ से आए हैं? गेयर डैमेज होने की वजह से ही आए हैं ये लोग।